खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों को कांग्रेसियों ने करवाया भोजन। एनटीपीसी के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों की पद यात्रा आज करेली बस्ती पहुंची। बस्ती में नगर पालिका अध्यक्ष आदरणीय राजेंद्र भैया द्वारा मंगल भवन में रुकने की व्यवस्था एवं साथ ही खाने की व्यवस्था तेंदुखेड़ा के वरिष्ठ नेता संजीव मिश्रा जी के द्वारा की गई। इस अवसर पर दिनेश पटेल जी, मनोहर ठाकुर, अनुज ममार, मनीष कौरव, संजीव कहोरिया, अचल चोकसे, राहुल ठाकुर, नीरज स्वामी, सोनू श्रीवास्तव, सत्यव्रत कौरव, रिंकू बाबू, रिंकल, मनोज मेहरा, गोलू, अभिषेक, नागेंद्र, अतुल, अभिराज, मुरलीधर पटेल जी एवं साथ ही बड़ी संख्या में युवा साथियों ने आंदोलनकारियों को सहयोग किया। रिपोर्टर राजाराम पटेल, तेंदुखेड़ा, नरसिंहपुर। पुरानी व्यवस्था ने किया है। आप लोगों ने राष्ट्र के लिए ये बहुत बड़ा अनुष्ठान भारतीय जनता पार्टी ने किया है कि ये वो विचारधारा है जो सारी दुनिया की समाज को चलाने की सामर्थ्य रखती है। और एक ऐसे न केवल भारतीय जनता पार्टी के, पंडित दीनदयाल उपाध्याय इस देश की वैचारिक थाती। इसका यदि ठीक ढंग से प्रचार प्रसार किया गया तो हम एक मुकम्मल समाज व्यवस्था, एक अमर समाज व्यवस्था, एक सनातन समाज व्यवस्था की तरफ अग्रसित होंगे। पुनः आप सभी लोगों के लिए इस योजना के लिए शुभकामनाएं। दीनदयाल जी उपाध्याय अपने देश के ऐसे महामना पुरुष रहे हैं जिनके जीवन वृत्त को समझना और जानना आज अत्यावश्यक है। जिस भारतीय ऋषि परंपरा में समाज के श्रेष्ठी जनों ने अपना जीवन समर्पित किया है, उस श्रृंखला के और पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय रहे हैं। दीनदयाल जी उपाध्याय ये राष्ट्र चिंतक के रूप में मेरे दीनदयाल नाम की जो एक प्रतिस्पर्धा पूरे देश में और अन्य देशों को मिलाकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर युवा मोर्चा ने आयोजित की है। ये अभिनव प्रयोग है। भारत में शायद ये 2017-18 की इकलौती एक ऐसी स्पर्धा होगी युवाओं के बीच, विद्यार्थियों के बीच, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत आयोजित कर रहा है। इसके लिए युवा मोर्चा बधाई का पात्र है और दीनदयाल जी को समझने, सुनने और अपने जीवन में आदर्श के रूप में उतारने के लिए राजनीतिक चिंतकों को और विचारकों को और कार्यकर्ताओं के लिए एक मार्गदर्शक सिद्ध होंगे। ऐसी मेरी शुभकामना इस कार्य के लिए मैं समर्पित करता हूँ।